बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सभी दोस्तों, हज़रात, ख़वातीन और बहन भाइयों की खिदमत में मेरा सलाम है। आज मैं लेके आया हूँ आपके लिए खांसी का एक तरियाक। खांसी के लिए एक ऐसी दवा जो शर्तिया है। किसी भी प्रकार की खांसी हो, सूखी हो, बलगम वाली हो, या फिर बहुत सालों से जिस खांसी का इलाज नहीं हो रहा, उसके लिए ये आज़मा कर देखें आप। खांसी किसी प्रकार की भी हो, पुरानी से पुरानी, सूखी हो, बलगम वाली हो, उसके लिए क्या करना है, 8 इंग्रेडिएंट्स लेने हैं आपने। अजवाइन, देसी वाली अजवाइन लेनी है 200 ग्राम, और काली मिर्च लेनी है आपको 30 ग्राम। मिश्री जो धागे वाली होती है, आम चीनी वाली मिश्री नहीं लेनी, धागे वाली लेनी है, 30 ग्राम वो ले लें। मुलट्ठी 30 ग्राम ले लें। दारचीनी 30 ग्राम ले लें, और काला नमक 30 ग्राम। फिटकरी फूला की हुई, फिटकरी को क्या करना है, तवे पे रख लेना है, नीचे आग जला के तवे के ऊपर फिटकरी की डली रख देनी है, और फिर उसके नीचे आग जला देनी है। वो धीरे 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 उबल उबल कर वो फूला सी बन जाएगी। जब पूरा फूला हो जाए, आप एक बर्तन से उसको तवे के ऊपर ढक भी सकते हैं। तो वो जब फूला हो जाए बिल्कुल, तो उसको उतार लें, ठंडा करके पीस लें, बिल्कुल बारीक पीस लें। वो 30 ग्राम डालनी है इस नुस्खे में। और छोटी इलायची के बीज, छोटी इलायची के बीज, इलायची खुर्द के बीज 30 ग्राम लेने हैं। इलायची नहीं लेनी, इलायची के बीज निकाल कर 30 ग्राम लेने हैं, वो इसमें डाल दें और सभी को बारीक पीस कर डालें। सारी की सारी एक पाउडर कर दें, पाउडर ग्राइंडर मिक्सर में डाल के। और एक तली यानी एक चुटकी, ऐसे चुटकी तीनों उंगलों से, 2 उंगली और एक अंगूठे से चुटकी लो, और तली पे रख के गर्म पानी से फाँक लो। गर्म पानी से ले लो। अगर शहद से लेगा तो दुगना फ़ायदा होगा। शहद से लो, और फिर घंटा भर पानी ना पियो अगर शहद से लेनी है तो खालिश शहद छोटी मक्खी का हो, या फिर डाबर का हनी ले लो आप, तो उससे लो। नीम गर्म कर लो, सर्दियों के दिन हैं, ठंडे शहद में नहीं लेनी चाहिए। वो थोड़ा सा चम्मच को चाहे मोमबत्ती या गैस पे गर्म कर लें, थोड़ा सा उसमें मिला के ले लें। 1-2 चम्मच शहद और एक तली भरिए डाल के अच्छी तरह चम्मच से हल करके, हिला के, मिक्स करके वो चाट लें, और ऊपर से पानी ना पिए। तो ये गारंटी है कि पहली ही खुराक से खांसी आपकी छू मंतर होने लग जाएगी। 3-4 दिन खा लो। पुरानी के लिए 1 महीना खाओ। पुरानी से पुरानी खांसी है जो 4-5 साल से हट नहीं रही, बड़ी दवाइयाँ ले ली, तो उसके लिए 1 महीना खानी है। ये नहीं कि मतलब महीने में फ़र्क पड़ेगा, तीसरे दिन बिल्कुल फ़र्क पड़ जाएगा। पर जो आपके फेफड़ों में कफ जमा हुआ है, उसको धीरे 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 वो रिलीज़ कर देगा, बाहर कर देगा। ठीक है जी। लैट्रिन के ज़रिए से और बलगम मुंह के ज़रिए से निकल जाएगी, और सूखी भी होगी तब भी सही हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला। तो ये आज़माएं और मेरे को दुआ में याद रखें, और मेरा चैनल जो सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें दोस्तों, मित्रों, भाइयों, बहनों, रिश्तेदारों को। आगे अगर आप चाहो तो उनको भी शेयर कर दो, तो ताजो वो भी अपना इलाज घर पे कर लें। अच्छा जी, अस्सलाम वालेकुम, शुक्रिया जी।